आप आ अभी रहे हैं? हमें गोवा गार्डन में और हमें यहाँ से एक सूचना आई है कि पपी का एक्सीडेंट हो गया है। तो ये कंडीशन है इस पपी की, काफ़ी ज़्यादा बुरी कंडीशन है। तो अभी हम लोग ने इनका इलाज कर दिया है। बाकी के जो सीरप्स वगैरह है जिन्होंने कंप्लेन की है वो देते रहेंगे और हम लोग आके देखते रहेंगे कि पपी कैसा है।